ये क्या, ये तो झूला है। वाह, ये क्या इतना प्यारा झूला। और ये भी झूला झूला, ये यहाँ पर इसे इधर से चढ़ के इधर से निकलने वाला। ये बतख। वाह, ये पुलिस वाली गाड़ी, ये ट्रेनें। वाह, ये देखो कितने प्यारे प्यारे यहाँ पर खिलौने हैं हमारे पास। वाह, ये देखो यहाँ पर आइसक्रीम की दुकान है, मोबाइल है, ये बाबू है। और ये एक ट्रक है हमारे पास। ये देखो, चलो इस ट्रेन को चलाते हैं हम तो। डन डन डन। वाह, ये क्या, यहाँ पर तो एक फोन है। चलो इसको साइड में रखते हैं। ओ वाह, ये देखो, ये हेलीकॉप्टर। चलो इसे नीचे उतारते हैं और यहाँ पर रख देते हैं। वाह, कितना प्यारा हेलीकॉप्टर। ये देखो, ये बाबू वाला स्कूटर चलाएंगे हम तो। चलो इसे चलाते हैं। ये देखो, इसकी रेस है जो कि हमने खींच दी है। और ये देखो, चलो चलो, ऐसे नहीं चलेगा ये ऐसे चलेगा। वाह, ये देखो, ये देखो, चला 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 चला। ओ नो, ये क्या, इस गड्ढे में गिर गया ये स्कूटर। ओ नो, ये क्या। चलो इसे निकालते हैं। ओ वाह, वाह, ये स्कूटर तो निकल गया वापस से। कितना प्यारा है। ये देखो। ओ नो, ये 360 डिग्री रोटेड मुंडी के साथ। वाह, कितना प्यारा। टूट। वाह, इसके जैसी एक और यहाँ पर स्कूटी है। चलो इसे लेकर आते हैं। वाह, देखो कितनी प्यारी स्कूटी है। ये देखो, वाह, कितने प्यारे लग रहे हैं दोनों एक साथ में। ये देखो, वाह बच्चों।